छोड़ेंगे। अरे आ जाएगा सर कभी वो भी। अब आराम मिला सर, गर्दन घुटने खैर नहीं आपने दबाया। भैया इनकी लो। चलो इनका नेटवर्क स्लो है थोड़ा। BSNL होगा। सर वहाँ से आए, लखनऊ से आए, अच्छा दूर से आए। समझ में भी नहीं अभी आया ना, जैसे कोई पहले आपके ऐसे करना। हाँ कौन ही कस लीजिए आगे और चिपकाइए मैम, सांस लेंगे लेंगे। अब आगे सही है। ढीला छोड़िए। अभी सह लीजिएगा, आपके लिए बहुत आराम रहेगा। रोज रोज आपको आने की जरूरत नहीं पड़ेगी। बस थोड़ा सा अरे थोड़ी अब उठाओ, देखो कितना फ्री हो गया आप। कुछ नहीं होगा, आप कर रहे हैं ना। वरना ये डे बाई डे जाम हो जाएगा और